फ्रेंड्स, खांसी की समस्या एक ऐसी समस्या है जो आमतौर पर किसी भी मौसम में हो जाया करती है, किसी भी आयु वर्ग में बहुत आसानी से हो जाया करती है। और आमतौर पर बुखार का रोग हो या सर्दी लग जाने की समस्या हो, सर्दी गर्मी हो जाने की समस्या हो, इन सब परेशानियों में खांसी कहीं ना कहीं आपको हो ही जाती है। और आयुर्वेद में जब खांसी का वर्णन किया जाता है तो कुल मिलाकर 5 तरह के खांसी के रोग आयुर्वेद बताता है। खांसी का वर्णन करने के साथ साथ ही खांसी को ठीक करने के लिए बहुत सारे विशिष्ट आयुर्वेदिक योगों का उल्लेख आयुर्वेद के ग्रंथों में मिलता है। ऐसी ही एक योग का नाम है सीतोपलादी चूर्ण, जो खांसी के लिए एक बहुत अच्छा औषधि के रूप में कार्य करता है। पाउडर फॉर्म में यह रहता है, चूंकि यह चूर्ण है। तो आज के इस वीडियो में हम आपको सीतोपलादी चूर्ण के बारे में जानकारी दे रहे हैं। क्या यह चूर्ण होता है, किन किन जड़ी बूटियों से मिलकर यह बनता है, क्या इसके इफेक्ट होते हैं, किन रोगों में यह फायदा करता है और किन रोगियों को यह सेवन करना चाहिए या किन को यह सेवन नहीं करना चाहिए। तो चलिए हम शुरू करते हैं अपने वीडियो के मेन कंटेंट को, और सबसे पहले आपका परिचय कराते हैं इस सीतोपलादी चूर्ण के साथ में। तो फ्रेंड्स, मेरे हाथ में यह डिब्बा है सीतोपलादी चूर्ण का, और बहुत सारी कंपनीज इस मेडिसिन को बनाती हैं इसी नाम से। मेरे पास फिलहाल ये डाबर कंपनी का उपलब्ध था, और वैसे यह बैद्यनाथ का भी आता है और धूत पापेश्वर का भी आता है, पतंजलि वालों का भी आता है। बहुत सारी कंपनीज का है सीतोपलादी चूर्ण, आपको मार्केट में बहुत आसानी से अवेलेबल हो जाता है। पास से मैं आपको दिखा देता हूं ताकि आप इसके शब्दों को ठीक से पढ़ सकें। सीतोपलादी चूर्ण यह है डाबर कंपनी का। फिलहाल यह आधा किलो का डिब्बा मेरे हाथ में मौजूद है। बात करें अगर इस पाउडर के बारे में, तो इस पाउडर का जो एक स्मेल होती है वो थोड़ी सी तीक्ष्ण होती है, चूँकि इस पाउडर में वंशलोचन मिला होता है और दालचीनी भी होती है। तो इन दोनों की जो महक होती है वो थोड़ा सा तीक्ष्ण होती है, तो उसी के कारण यह पाउडर थोड़ा सा तीक्ष्ण गंध वाला होता है। बात करें यदि इस पाउडर के लुक के बारे में, तो यह बहुत हल्का सा सलेटी मटमैले से कलर का बारीक पाउडर होता है। और इसका अगर टेस्ट की बात करें तो यह पाउडर खाने में मीठा लगता है, चूँकि इस पाउडर में बहुत अच्छी मात्रा में मिश्री मिलाई जाती है। इसके फॉर्मूले का एक हिस्सा है मिश्री का होना। और अगर बात करें इसके प्रॉपर एग्जैक्ट फॉर्मूलेशन के बारे में सीतोपलादी चूर्ण के, तो इस पाउडर को, इस चूर्ण को बनाने के लिए कुल मिलाकर 5 चीज़ों का प्रयोग किया जाता है, जो उत्तरोत्तर द्विगुण का एक सिद्धांत होता है उसके अनुसार यह द्रव्य लिए जाते हैं। अर्थात पहला जो द्रव्य होगा उसके बाद वाला जो हम जड़ी बूटी लेंगे वो उससे दुगनी मात्रा में होगी। तो शुरुआत से जो इसकी बात करते हैं, तो सबसे पहले इसमें दालचीनी ली जाती है, एक हिस्सा। दालचीनी का दुगना अमाउंट में हमको चाहिए होते हैं छोटी वाली जो हरी इलायची होती है उसके बीज। दालचीनी से 4 गुना अमाउंट में हमें लेनी होती है पिपली, छोटी पीपल आप जानते होंगे, वो लेना होता है। उसके बाद में दालचीनी का 8 गुना हिस्सा हमें लेना होता है वंशलोचन, और दालचीनी का 16 गुना हिस्सा हमें लेना होता है मिश्री। मिश्री दाने वाली भी ले सकते हैं, या मिश्री जो है हम जो डली वाली आती है वो भी ले सकते हैं। डली वाली मिश्री वैसे ज़्यादा अच्छी मानी जाती है, तो ये लेते हैं। इसी अनुपात में इन चीज़ों को लेकर के आप इस पाउडर को घर में भी तैयार कर सकते हैं। बाकी बना बनाया तो यह आपको मार्केट में मिल ही जाता है। तो बात अगर करें इस सीतोपलादी चूर्ण के प्रयोगों के बारे में, तो यह एक बहुत अच्छी मेडिसिन होती है खांसी के रोग में, टीबी के रोग में, फेफड़ों की जो कमजोरी हो जाती है उसको दूर करने के लिए। उसके अलावा पसलियों में दर्द हो जाना, ठंड लग जाने के कारण थोड़ी निमोनिया की शिकायत हो जाती है, उस कंडीशन में सांस थोड़ा सा मुश्किल से आती है, ऐसी अवस्था में इस पाउडर का प्रयोग किया जा सकता है। और इन सब चीज़ों के अलावा यह पाउडर आपको विशेष रूप से फ़ायदा करता है जो सूखी खांसी की समस्या रहती है उसको दूर करने के लिए। बहुत सारे वैद्य लोग इस पाउडर को जुखाम की समस्या में भी प्रयोग करते हैं, चूँकि इसके अंदर दालचीनी और पिपली मिली हुई होती है। दोनों ही चीज़ें साइनस संबंधी विकारों में आपको बहुत अच्छा फ़ायदा करती हैं। तो एक एक करके सारे रोगों के बारे में बात करते हैं कि किस रोग में इस चूर्ण को, सीतोपलादी चूर्ण को किस तरीके से लिया जाना चाहिए। सबसे पहले बात करते हैं खांसी की समस्या के बारे में। जब खांसी बहुत ज़्यादा बढ़ रही है,
थोड़ा सा खांसने से बहुत ज़्यादा बलगम आ जाता है, या बहुत कम खांसने से थोड़ा सा बलगम निकल पाता है, तो उन दोनों ही कंडीशन में इस सीतोपलादी चूर्ण का हम सेवन कर सकते हैं। इस पाउडर को लेने के लिए जो शास्त्रों में उल्लेख किया गया है, इसको शहद के साथ लेना अच्छा माना गया है। बाकी शहद उपलब्ध ना होने की दशा में हम इसको गुनगुने गर्म पानी के साथ में भी सेवन कर सकते हैं। चूँकि पाउडर खाने में मीठा होता है, इसलिए हर कोई इसको आसानी से खा लेता है, लेकिन इसके अंदर वंशलोचन मिला होता है, तो उसके कारण ही कभी कभी गले में हल्का सा अटक जाता है। तो इस अवस्था से बचने के लिए हमें इस सीतोपलादी चूर्ण को पानी के साथ घोलकर अथवा शहद के साथ मिलाकर के सेवन करना चाहिए, जिससे कि बारीक पिसा गया वंशलोचन उड़ करके श्वास की नली में जाकर कोई समस्या उत्पन्न आपको ना करे। दूसरी जो अवस्था होती है क्षय रोग, उसको बोला जाता है आयुर्वेद में ट्यूबरकुलोसिस के नाम से हम सब इसको ज़्यादा जानते हैं। उस कंडीशन में जब फेफड़े कमज़ोर हो जाते हैं और लगातार सूखी खांसी बनी रहती है, बहुत खांसने से भी बलगम नहीं निकलता है, तो उस कंडीशन में फेफड़ों को ताकत देने के लिए और जो सूखी खांसी उठ रही है उससे निजात पाने के लिए भी हम इस सीतोपलादी चूर्ण का सेवन कर सकते हैं, गुनगुने पानी के साथ में अथवा शहद के साथ में, या फिर हम इसको दूध के साथ में भी सेवन कर सकते हैं। समान रूप से यह गुणकारी रहता है। कई बार सर्दी लग जाने के कारण या थोड़ा सर्द गर्म का असर हो जाने के कारण पसलियों में दर्द होने लगता है, पसलियां चलने लगती है, सांस लेने में सीटी बजने लगती है। इन सब अवस्थाओं में इस सीतोपलादी चूर्ण को बहुत ही सफलतापूर्वक आराम पाने के लिए हम प्रयोग कर सकते हैं। इन सब अवस्थाओं में भी इस पाउडर को गुनगुने पानी के साथ में हमें सेवन करना चाहिए अथवा शहद के साथ सेवन करके ऊपर से गुनगुना गर्म पानी हमें पी लेना चाहिए, और इसको हम हर लगभग 3-3, 4-4 घंटे के बाद में सेवन कर सकते हैं। यह बहुत अच्छा आराम देता है। पसली लगातार चलते रहने के कारण जो पसलियों में दर्द होने लगता है, उसमें काफ़ी अच्छा आराम इस पाउडर के सेवन से हमें मिल जाता है। इस पाउडर की एक खास बात यह है कि यह पित्त का शमन करता है, अर्थात जिन लोगों को पित्त बढ़ा हुआ रहता है और उसके कारण कोई भी दवाई उनको सूट नहीं करती है, गर्मी करने लगती है, तो ऐसे रोगियों को यह सीतोपलादी चूर्ण विशेष रूप से सेवन करना चाहिए, क्योंकि यह पित्त का शमन करता है, पित्त को कंट्रोल भी करता है। और इन सभी अवस्थाओं में पित्त के कारण शरीर में पैदा होने वाली गर्मी और हाथों पैरों में जलन होना, मुंह का सूखा रहना, जीभ सूखी रहना, गले में लगातार खुश्की बने रहना, तो इन सब अवस्थाओं में भी यह सीतोपलादी चूर्ण आपको फायदा करता है। और इन सब दशाओं में भी इस पाउडर को हम गुनगुने गर्म पानी के साथ में सेवन कर सकते हैं। इसके अलावा इस चूर्ण का एक और प्रयोग होता है, फ़ायदा होता है कि जो लोगों को खाना खाने का मन नहीं करता, भोजन में उनको अरुचि बनी रहती है, तो ऐसे लोग इस पाउडर को खाना खाने से आधा पौना घंटा पहले 2 ग्राम की मात्रा में गुनगुने पानी के साथ में सेवन करें, तो उससे जो है उनको भूख लगने लगती है, उनकी पाचक अग्नि प्रबल होती है और खाया पिया भी उनको अच्छे तरीके से डाइजेस्ट होने लगता है। चूँकि इसके अंदर पिपली मिलाई गई होती है और दालचीनी भी होती है, तो ये दोनों ही चीज़ें आमाशय के अंदर जो पाचक रस होते हैं उनके स्राव को एक उत्तेजित करते हैं, स्टिमुलेट करते हैं। तो पाचक अग्नि की मंदता में भी यह सीतोपलादी चूर्ण आपको बहुत अच्छे तरीके से फ़ायदा करता है। अब बात करते हैं इस पाउडर की डोज के बारे में कि इस पाउडर की जो निर्धारित मात्रा है वो कितनी है। इस पाउडर को सेवन करने के लिए एक समय में 2 ग्राम की मात्रा का हमें प्रयोग करना चाहिए, और इसको कभी भी हमें रूखा नहीं खाना चाहिए। इसको हमेशा शहद के साथ मिलाकर अथवा गुनगुने पानी के साथ में घोल करके हमें सेवन करना चाहिए। अधिकतम इस पाउडर को दिन में 4 बार तक सेवन किया जा सकता है, कम से कम इसको 2 बार जरूर सेवन आपको करना चाहिए। वैसे ये एक बहुत सुरक्षित औषधि है, कोई भी इसका दुष्परिणाम नहीं होता है, लेकिन फिर भी कुल मिलाकर यह औषधि ही है, तो इसको सेवन करने से पहले एक बार आप अपने आयुर्वेदिक डॉक्टर से ज़रूर परामर्श कर लीजिए, और उनके परामर्श के अनुरूप ही आपको इस मेडिसिन का सेवन करना चाहिए। इस पाउडर को सेवन करते वक्त आपको एक बात विशेष रूप से ध्यान रखनी चाहिए कि एक तो आप जब इस पाउडर का सेवन कर रहे हैं उन दिनों में आप फ्रिज का ठंडा पानी, कोल्ड ड्रिंक, जिन चीज़ों की प्रकृति शीत होती है, जैसे कि आइसक्रीम है, जैसे कि चावल है, जैसे केला है, फ्रिज के रखे हुए फल है, दही है, मट्ठा है, इन सब चीज़ों का सेवन हमें नहीं करना चाहिए, क्योंकि ये सब चीज़ें आपकी परेशानी को बढ़ाने वाली होती हैं और इतनी प्रबलता से ये आपकी परेशानी को बढ़ाती है कि इस पाउडर का इफेक्ट आने में आपको समय लग जाता है या पूरी तरीके से इसका जो रिजल्ट है वो आपको मिल नहीं पाता है।
शुगर के रोगियों को यह पाउडर सेवन करने के लिए मना किया जाता है, चूँकि इसके अंदर बहुत अच्छी मात्रा में मिश्री मिलाई गई होती है। तो उस मिश्री के कारण जो है मधुमेह का स्तर बॉडी के अंदर बढ़ जाता है, शुगर का लेवल बढ़ जाता है। तो शुगर के रोगी इस पाउडर को सेवन ना करें। जहाँ तक बात है बच्चों की, तो बच्चों को भी यह पाउडर सेवन कराया जा सकता है। यदि बच्चा 2-3 महीने से छोटा है तो उसको यह पाउडर डॉक्टर से बात करने के बाद ही सेवन कराने के लिए बोलें, और 2-3 महीने से अगर बड़ा बच्चा है तो उसको आधा ग्राम की मात्रा में यह पाउडर दिया जा सकता है, और लगभग 5 या 6 साल की उम्र के बाद में उसको 1 ग्राम चूर्ण यह एक समय में दिया जाना चाहिए। लगभग 10-12 साल की उम्र के बाद में यह पाउडर 2 ग्राम की मात्रा में दिया जाना चाहिए। और सबसे आखिर में आपको बताना चाहूँगा कि जिन लोगों को बार बार जुखाम बना रहता है, बहुत ज़्यादा उनको छींकें आती रहती हैं, साइनस उनका बिगड़ जाता है, तो ऐसे लोग भी इस पाउडर का सेवन कर सकते हैं। वो इस पाउडर को 2 ग्राम की मात्रा में लेकर और लगभग 2 या 3 ml अदरक के रस के साथ मिला करके वो इसको सेवन करें। रोज़ 2 बार उनको सेवन ये करना चाहिए। उसके बाद में गुनगुना गर्म पानी पीना चाहिए। ऐसे रोगी विशेष रूप से मूली, केले, चावल और दही का सख्त परहेज करें। ये चीज़ें उनके रोग को, साइनस की समस्या को बहुत ज़्यादा बढ़ाने वाली होती हैं। तो फ्रेंड्स, यह कुछ बेसिक जानकारी थी इस सितोप्लादी चूर्ण के बारे में। जानकारी आपको कैसी लगी आप हमें कमेंट करके बताइए। कुछ और सवाल आपके मन में हो इस पाउडर के बारे में तो आप हमें कमेंट करके पूछ सकते हैं। जल्दी ही आपको जवाब देने की हम कोशिश करेंगे। वीडियो आपको अच्छी लगी है तो वीडियो पर आप एक लाइक जरूर कीजिएगा, और इसको आप अपने फेसबुक और व्हाट्सएप पर भी शेयर कर सकते हैं, जिससे कि दूसरे लोगों तक भी यह उपयोगी जानकारी पहुंचती रह सके। बात करें इस पाउडर के मिलने की, तो यह पाउडर आपको अपने आसपास आयुर्वेदिक दवाइयों की दुकान पर बड़े आराम से मिल जाता है। सितोप्लादी चूर्ण के नाम से ही आपको मिल जाता है। किसी भी अच्छी कंपनी का ले लीजिए, लेकिन ये ध्यान रखिए कंपनी अच्छी ही होनी चाहिए, क्योंकि इसके अंदर इलायची के बीज मिलाए जाते हैं, और इलायची बहुत ज़्यादा महंगी होने के कारण कुछ कंपनियाँ पूरी मात्रा में इलायची इसके अंदर नहीं मिलाती हैं, जिससे कि यह उतनी अच्छी गुणवत्ता वाला पाउडर तैयार नहीं हो पाता है। तो आप एक अच्छी कंपनी का लेना जरूर निश्चित कीजिए। और बाकी अगर ये आपको अवेलेबल नहीं होता है तो इसको ऑनलाइन खरीदने का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा वीडियो के साथ में। आप इसको ऑनलाइन भी परचेज कर सकते हैं। बात अगर करें इसकी कॉस्ट के बारे में, तो मेरे हाथ में जो ये डिब्बा है आधे किलो का, इसके ऊपर 546 रुपये लिखा हुआ है डाबर कंपनी का। तो लगभग 550 रुपये का आधी किलो यह पाउडर आपको मार्केट में मिल जाता है। तो फिलहाल के लिए इस वीडियो में फ्रेंड्स इतना ही। आपसे रिक्वेस्ट रहेगी कि हमारा चैनल ये प्रकाशित आयुर्वेद मेरठ, आप इसको ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए, और साथ में लगा घंटी का बटन आप दबा लीजिए, जिससे कि हमारे आने वाली वीडियोस के जो नोटिफिकेशन है वो आपके पास में लगातार पहुंचते रह सकें। और यदि आप देख रहे हैं इस वीडियो को फेसबुक के ऊपर, तो हमारा पेज है आयुर्वेद अपडेट्स के नाम से। इस पेज को आप लाइक और फॉलो कर लीजिए, जिससे कि हमारा कोई भी फेसबुक अपडेट आपके टाइमलाइन से मिस ना हो सके। जल्दी ही एक नई वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ में, या एक नई मेडिसिन के साथ में, या एक नए प्रोडक्ट के साथ में आपसे मुलाकात होगी। तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों, नमस्कार।